Last we had met was on 16th of March. And now that was beginning of the poll, and now it's tomorrow is the counting, so close of the poll. So on a lighter vein, on social media now you will see various memes with the taglines that perhaps Lapata gentlemen are back. So we were never out, we were always here. We chose to interact with you through our press notes. This was first time that we have issued close to 100 press notes, which has never been done ever. Advisories and all put together, it's total 100. So we have been interacting from behind the scene. So today we thought we'll come and talk to you about this incredible story of the general elections, and we'll also try and answer whatever had happened during these 7 phases, both positive, negative. So let's just go through this incredible journey of the 7 phases. How do we go about it? Is that what has been the magnitude, what has been the effort of all of us together? 4 M's ki humne baat ki thi jab hum shuru kiye the election: muscle, media, misinformation. तो उन 4 एम में एमसीसी, उनमें क्या हुआ, कैसा रहा, आपको रिपोर्ट करेंगे. और काउंटिंग के बारे में जितनी बातें हैं, उसकी प्रिपेयर्डनेस क्या है, उसके बारे में भी बात करेंगे. तो फ्रेंड्स, इट्स ए मिरेकल व्हाट हैड हैपेंड. वील ट्राई एंड टॉक अबाउट इट मोर, एंड आई एम श्योर ऑल ऑफ यू हैव बीन राइटिंग अबाउट इट, ऑल ऑफ यू हैव विजिटेड द ग्राउंड ऑल्सो, सीन द पोलिंग स्टेशन फॉर योर सेल्फ, एंड हैव बीन पार्ट ऑफ अस, यू वी हैव वॉक्ड टूगेदर whatever had happened in these last 3 months. Let's see what had happened. So the first major story: we have created a world record of 642 million proud Indian voters. This is a historic moment for all of us, for the nation as a whole. 642, ever anywhere in the world in any of the electoral exercise, that's what is the number of voters. And this is, just to give you some small statistics, this is 1.5 times of the voters of all G7 countries, US, UK, France, Germany, Italy, Japan, Canada, all put together. We are comparing voters, not electors. And it is 2.5 times of the voters of 27 countries in the EU. That has been the incredible power of the voters of India. Let's see what happened next. There are 312 million proud women voters. This is also the highest ever in the world. It is larger than the 2019 elections, both the total and the women voters. So this, we feel, is the moment that we must cherish, we must celebrate, and we want to give them a standing ovation to all our voters. By this, I would ask all of you to join and hand. You are all our voters. So we thank you all. We salute all our voters, all our women voters who have really come and voted in this election, including all of you. You have also voted. I know many of you. I personally know the experiences which you have had on the polling station. Let's see what happened next. 85 plus in PWD voters, we again salute them. We again salute them. It has also not happened ever. Unke ghar aur aapke bhi ghar mein kahin na kahin aas paas mein kisi na kisi buzurg ne vote diya hoga, jiski wajah se wo bhi hamare isme participate kar paye. So these are the incredible stories on the positive note which we want to tell you. Aur jahan women ka prashn aaya, maine puche voters dikhaye the. हमने पूरे चुनाव में ये कोशिश की कि वुमेन डिग्निटी पे कोई भी वर्ड किसी के मुंह से, पॉलिटिकल पर्सन के, ना निकलने पाए. अगर निकल भी गया तो उसको हम इतनी स्ट्रांग नैरेटिव और इतना स्ट्रांग वर्डेड एडवाइजरी दी है. वी फील दैट इन टाइम्स टू कम द पॉलिटिकल पार्टीज वुड ऑल्सो लर्न, द कैंडिडेट्स वुड ऑल्सो लर्न टू नॉट अटर ए अनडिग्निफाइड वर्ड अगेंस्ट द वुमेन ऑफ आर नेशन. This is what we have attempted to settle,
by giving advisories, and we hope that this is not only during elections and political parties, but the discourse against women would be generally respected and would be in a different tenor. Friends, होम बूटिंग में जिन लोगों ने हमारे साथ वोट दिया, ये हमारे लोकतंत्र के गणनायक हैं। आजादी से पहले का भारत इन्होंने देखा है और पिछले 70 सालों में इन्होंने देश की एक एक चीज में, तरक्की में और कार्य में भाग लिया है। इनको भी हम दिल से नमन करते हैं कि इतने दिल से इन्होंने हमारे इलेक्शंस में भाग लिया। और हमारा तजुर्बा ये कहता है कि जब हमने सबके घर में पर्ची बांटी कि आपको 12D भरना है, लेकिन मेजॉरिटी ने हमसे ये कहा कि हम बूथ पर आना चाहते हैं। वी वॉन्ट टू सेलिब्रेट, वी हैव बीन गोइंग टू द बूथ, वी वॉन्ट टू गो टू द बूथ, एंड दैट्स द स्पिरिट। और हम समझते हैं कि इससे आने वाले समय में यूथ भी इससे प्रेरणा लेंगे। सो जस्ट टू क्विकली शो यू हाउ मच ऑफ द वर्क वॉज इन्वॉल्व इन दिस, जस्ट सी, we have told you about 1.5 crore polling and security personals, but there were around 68,000 monitoring teams. वो क्या कर रही थी ये भी मैं आगे बताऊंगा आपको। तो ये साइलेंट स्टोरी है जो बैकग्राउंड में चल रही थी, और 2-3 महीने के नैरेटिव में ये कहीं आती ही नहीं है, खो जाती है। कहां खो जाती है? 135 स्पेशल ट्रेन चल रही थी जो फोर्सेस को इधर से उधर लेके जा रही थी, 4 लाख से ऊपर व्हीकल, 1692 से ऊपर की सॉर्टीज जो पोलिंग पार्टीज को अंदर में जंगल में पहाड़ पे लेके जा रही थी, अनसंग हीरोज ऑफ आर इलेक्शंस, एंड इट्स ए मैटर ऑफ सीरियस रिसर्च एंड स्टडी कि ये लोग 1.5 करोड़ 50-60 लाख लोग जो बिल्कुल पोलिंग कराते हैं, ये अलग अलग डिपार्टमेंट से आते हैं, आपस में मिल जाते हैं और एक दिन पहले मिलते हैं और अचानक से एक जैसा 10-10.5 लाख बूथ पे एक इलेक्शन रिजल्ट, इलेक्शन प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हैं। हम लोग आपस में अगर 5 लोग किसी डिफरेंट ऑफिस से आके मिलके बैठे हैं तो कितनी भी ट्रेनिंग कर लें तो आप समझ सकते हैं कि कितनी देर लगाएंगे एक काम को करने में। और ये पोलिंग स्टेशन पे जाके और किस तरह से जाते हैं ये हम बताएंगे। तो इनको अभी हम सम्मान करना चाहते हैं बहुत अधिक। आपको दिखाता हूं इनकी वीडियो क्या करते हैं ये। कोई कंट्री का कोना नहीं है, कीचड़ में जाते हैं, पहाड़ पे चढ़ते हैं, पूरा बोझ लेके चढ़ते हैं, महिलाएं बच्चों को गोद में उठा के लेके आती हैं, ये मैं दिखाऊंगा। और जब नेगेटिव नैरेटिव्स बनते हैं, जब इनके ऊपर में आरोप लगते हैं, तो सोच के देखिए कि इनके दिल को कितनी कठिनाई होती होगी। तारीफ तो अलग बात है, लेकिन हम इनकी तारीफ करना चाहते हैं, इनको ग्रेटिट्यूड देना चाहते हैं। नेक्स्ट। और इनके ऊपर में मैंने कुछ लिखा है, वो मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूं। गुलशन की खूबसूरती फूलों से है, माली की बात कौन करता है? गुलशन की खूबसूरती फूलों से है, माली की बात कौन करता है? लोकतंत्र में जीत हार जरूरी है, मगर तुम्हारी बात कौन करता है? अभिनंदन हम करते हैं उन सभी का जिन्होंने भीषण गर्मी में, कहीं तूफान में, कहीं पहाड़ पर या किसी नाव में फर्ज अपना निभाया बगैर डिगमगाए, ताकि राष्ट्र का लोकतंत्र रहे मजबूत और तिरंगा लहराए। आप सबको हम सबकी तरफ से बहुत बहुत अभिनंदन, ग्रेटिट्यूड्स। नेक्स्ट फ्रेंड्स, नाउ व्हाट हैड हैपेंड विच वी प्रॉमिस्ड ड्यूरिंग द 16th of March, दिस टाइम वी हैवंट हैड मैनी रीपोल्स। दिस इज एन इनक्रेडिबल स्टोरी अगेन ऑफ द मेडिकुलस वर्क ऑफ द पर्सनल, ऑल दोज हु आर इन्वॉल्व्ड इन द इलेक्शन। एज अगेंस्ट 540 देयर वर ओनली 39 रीपोल्स, एंड ऑफ दीज 39 ऑल्सो 25 आर ओनली इन अरुणाचल एंड मणिपुर बिकॉज ऑफ द फार फ्लंग डिस्टेंसेस। सो 39 - 25, जस्ट 14 रीपोल्स इन रेस्ट ऑफ द कंट्रीज, एंड इन विच 27 स्टेट्स हैव हैड नो रीपोल्स। इट हैज नेवर हैपेंड लाइक दिस। नेक्स्ट, दिस इज अनदर सक्सेस स्टोरी विच ऑल ऑफ यू आर अवेयर। आप सब पिक्चर्स देख चुके हैं, 58.58% ओवरऑल टर्नआउट, एंड इन वैली 51.5%। हमने जो आंखों में चमक है, जो भविष्य को लेकर चमक है, जो डेमोक्रेसी में पार्टिसिपेशन को लेकर चमक थी, जो क्राउड थी, जो भीड़ थी, उसमें हमने उसको देखा है। एंड व्हाट हैज नॉट गॉन इनटू इट। जब हम चुनाव कराने के लिए गए थे मार्च 12-13 में, तो प्रश्न पूछे जा रहे थे हमसे, हर समय प्रश्नों का जवाब देना पड़ता है,
कि आप साथ साथ क्यों नहीं करा रहे हैं, वो कब कराएंगे? उस समय जवाब दिया था हमने कि कराएंगे, सही समय पे कराएंगे, जरूर कराएंगे और अब कराएंगे। अब इस फाउंडेशन पर बिल्ट करेंगे। वी अंडरस्टैंड दैट पीपल आर रेडी टू डेमोक्रेटिकली डिसाइड देयर फ्यूचर एंड वी सैल्यूट ऑल ऑफ देम। वी चेंज द पॉलिसी फॉर कश्मीरी माइग्रेंट्स सो दैट दे कैन ऑल्सो वोट एंड देयर वोटिंग वॉज ऑल्सो रिकॉर्ड। वी एबॉलिश्ड फॉर्म एम विच वॉज कंबरसम। We also abolished for those who are staying outside the state the process of gazetted officers attestation and allowed self attestation. Jitna easy kar sakte the utna kiya. Aur 26 special polling stations banake unko bhi vote karna sikhaya. See next what is happening. These are the real success stories of the country. Manipur. Humne 94 special polling stations banaye 10 districts mein. And despite the fault lines which exist in that state, हमारे साथ आके 71.96% inner Manipur and 51.72 outer Manipur में in polling stations में voting हुई. People are eager, and no major incident of violence. This is what is the success story of the election process which has happened. Let's see the inclusivity part. क्योंकि अक्सर शहरों की चमक धमक में ध्यान में नहीं आता, पर्संस विद पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स एसटीज पार्टिसिपेटेड इन लार्ज नंबर। वी सॉ दी फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी रियली हैपनिंग इन दोज प्लेसेस। द शैंपेन्स वर्क्ड, वोटेड फॉर द फर्स्ट टाइम। हमने पिक्चर्स दी हैं सबके लिए, हमारी वेबसाइट पे बहुत हाई रिजोल्यूशन फोटोज हैं, कभी कभी उनको देखिए, इस्तेमाल करिए, यू वुड रियली लव इट। कुछ विलेजेस और हेलमेट्स एलडब्ल्यू एरियाज में ऐसे थे जहां पहली बार वोटिंग हुई। इफ आई कैन नेम देम, 126 विलेजेस एंड 199 हेमलेट्स विद 100 पोलिंग स्टेशंस इन सरगुजा विद पहाड़ी कोरवाज एज द पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप वोटेड ओवरवेलमिंगली मोर देन 88%। दिस इज द सक्सेस स्टोरी ऑफ द इंडियन इलेक्शंस। एवरी कॉर्नर, एवरी प्लेस, एवरी irrespective of the strata, everybody participated, voted. This is what it is. Senior citizens, PWGs, transgenders, everyone. Friends, I will also very quickly show you how much of the effort we made this time, and also want to thank all of those who worked with us pro bono. Large number of agencies worked with us pro bono. We didn't spend money on them, and they were so forthcoming in this. आगे बढ़ के हमसे कह के हिस्सा ले रहे थे। देखिए एक झलक देखिए, कोई भी मेजर ब्रांड और कोई भी स्टार्टअप ऐसा नहीं बचा जिसने हमसे आके ना पूछा हो, खुद से ना सपोर्ट किया हो। हमें थोड़ा सा उनको एक रेस्पेक्ट देनी थी बस, जो हमने मीटिंग करके दी, एंड एवरीवन पार्टिसिपेटेड। आईपीएल मैचेस, भारत रत्न मिस्टर सचिन तेंदुलकर, 16,000 पेट्रोल पंप्स ऑफ द कंट्री, एयरलाइंस, इंडियन पोस्ट, इंडियन रेलवेज, आपने सबने देखा होगा, किसी भी पेट्रोल पंप पे जाइए अभी भी सब पे आपको भरा मिले, ऑल फ्री ऑफ कॉस्ट, ऑल प्रो बोनो, एंड वी थैंक ऑल ऑफ देम। ऑल दीज आर जस्ट द पिक्चर्स ऑफ दोज काइंड ऑफ थिंग्स। द एंटायर ट्रेन बींग पोस्टेड, द सेलिब्रिटीज, हु इज नॉट द सेलिब्रिटी हु हैज नॉट वर्क्ड विद अस दिस टाइम प्रो बोनो, वी थैंक ऑल ऑफ देम। And this shows the layering of the democracy. This shows the strength of the democracy that people want to participate. ये negative माहौल उन्हें खराब करते हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे। Next, this time largest international electors visitors program happened. 23 countries, 75 international elector visitors. और हमने कहा कि आप 6 states में जाइए और जाके booths पे जाइए, देखिए। एंड हमने शेयर किया है उनके एक्सपीरियंसेस, हमारे प्रेस नोट में है, आप देखिए कितनी उनको सीखने की, कितनी उनको हमारी चीज़ों से शेयर करने की, और हमारे प्रोसेस को देख के मैं देवर अमेज्ड। कभी देखा नहीं है इस तरीके से इतनी क्राउड, इतनी एक साथ एक लाइन में हर वर्ग, हर तरीके के लोग खड़े हुए हैं कंधे से कंधा मिला के, देखा नहीं था। दे वर एक्सट्रीमली हैप्पी। नाउ दिस इज द टाइम टू शो यू व्हाट वी डिड इन द 4 M's। Let us see the first muscle. Friends, this is one of the general elections where we haven't seen violence. Aapko yaad hoga kis tarike ki violence hum dekhte the. J&K,
LWE areas of Jharkhand, Chhattisgarh, Odisha, Maharashtra, Manipur, Tripura, West Bengal. It's not an easy job to do it. It requires 2 years of a strong preparation. And आज आपके सामने में रिपोर्ट करने का ये भी पर्पस था कि इन सब इस ये सारा का सारा एफर्ट कहीं खो ना जाए. आपको एक बार दिखाएं तो कि क्या हुआ है. एब्सोल्यूटली दिस टाइम अगर आप राइट साइड में देखते तो सारे टीवी भरे हुए होते थे कि वायलेंस वायलेंस वायलेंस. एक छोटी सी वायलेंस होती थी पूरे दिन ट्रिकर चलता था. कोई ट्रिकर नहीं चला इस बार. एंड द एनवायरमेंट एट द पोलिंग स्टेशन वॉज रियली फेस्टिव डिस्पाइट द हीट विच ऑल्सो वी विल टॉक अबाउट नेक्स्ट. फिर कर्विंग मनी पावर, ये अनादर एग्जाम्पल ऑफ ए कंसर्टेड वर्क, सिंसियरिटी. आपको याद होगा किस तरीके से पैसे का डिस्ट्रीब्यूशन, फ्री बीज का डिस्ट्रीब्यूशन आप लोग देखा करते थे. मेरे ख्याल से जरूर याद होगा. लिकर, साड़ी, धोती, क्या क्या नहीं बटता था. कहीं से मुझे बताइए इस तरीके की बटने की कोई मेजर घटनाएं आपको दिमाग में आई हो. सदर्न स्टेट्स में किस तरीके से पैसा बटता था. एक एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में बाई इलेक्शन में क्या क्या फिगर्स कोट होती थी. 10,000 crores एंड वी वॉन्ट टू थैंक एवरीबडी. दिस इज ऑल बिकॉज अ गेन ऑफ 2-2.5 years कॉन्स्टेंट वर्क. एंड ये अकेला नहीं है. इससे पहले भी मैं आपको बता चुका हूं, इससे पहले जो 11-12 इलेक्शन हुए हैं स्टेट असेंबलीज के, उनको सबको मिलाइए तो वहां भी 3,500 crore का खर्च है. क्यों? सिंसियरिटी, सिंसियरिटी एंड द स्टेट मैसेज दैट हमें ये नहीं होने देना है. मसल नहीं होने देनी है, मनी पावर नहीं होने देना. ये सब चीजें छुप जा रही हैं. किसी दूसरे फेक नैरेटिव में ये सब चीजें छुप जा रही हैं. कंट्री मस्ट नो दैट दिस इज व्हाट इज द स्ट्रेंथ ऑफ द इंडियन डेमोक्रेसी. लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, पीबीटीजी पार्टिसिपेट कर रही है, सीनियर सिटीजन पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जे एंड के, मणिपुर, एलडब्ल्यू एरियाज में लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं. गांव में, देहात में, शहरों से ज्यादा पार्टिसिपेशन हो रहा है. फेस्टिवल में हो रहा है. पैसे पकड़े जा रहे हैं, वो नहीं खिल जा रहा. देखिए ड्रग्स का क्या हुआ. 4,391 अमाउंट्स ऑफ ड्रग्स विच हैज बीन काइंड ऑफ सीज्ड. समाज को खराब कर रही है. और कॉन्टिन्यूस हमने पहली बार भी दिखाया था पिछले 11 इलेक्शंस में भी. वो भी फिगर्स आपके पास है, हमारे प्रेस नोट भी हमारी वेबसाइट पे है. दिस इज अगेन ए ट्रेमेंडस वर्क डन बाय द एनफोर्समेंट एजेंसीज हुम ऑल ऑफ हुम वी हैव मैप्ड ऑन आर आईटी सिस्टम. देयर इज अ मेथड इन विच व्हाई इट इज हैपनिंग. इट्स अ मॉनिटरिंग विच हैपेंस ऑटोमेटिकली ऑन दैट ईएसएमएस सिस्टम विच वी हैव क्रिएटेड. आई हैव टॉक्ड टू यू, टोल्ड यू अबाउट दिस. एंड क्यों हो रहा था, मैसेजिंग भी इतनी स्ट्रांग थी. कभी कभी बीच में आप लोग चलाते थे कि किसी का हेलीकॉप्टर चेक कर लिया. कोई इस कंट्री में नहीं बचा ऐसा जिसका कि हेलीकॉप्टर चेक ना हुआ. द सेंट्रल मिनिस्टर्स और द पार्टी प्रेसिडेंट्स और द स्टेट चीफ मिनिस्टर्स, ये मैसेजिंग थी कि जो हमारी लोकल टीम्स हैं दे आर सो एम्पावर्ड. डरना नहीं है आपको, अपना काम करना है. और जब काम करना है तो 10,000 का रिजल्ट आएगा, ऑटोमेटिक आएगा. ढीला ढीला होगा तो रिजल्ट नहीं आएगा. इट्स नॉट ए जोक अगेन. एंड अभी नेक्स्ट एमसीसी वायलेशंस की बात करते हैं. इसके बारे में भी काफी बातें हुई. हमने पहली बार सुओ मोटो पब्लिश किया दो बार कि हमारी क्या, हमें पिटीशंस मिली एमसीसी की और क्या उसका हमने जवाब दिया. Over 90% of 495 major complaints which we received, we have conveyed it through the two press notes also to everybody, giving details of what happened. And see, जो हुआ और जो नहीं हुआ, मैं आपको वो दिखाने की कोशिश करता हूँ जो नहीं हुआ MCC में. जैसे मैं बोल रहा था ना, कहीं साड़ी बटी, ना कुकर बटा, ना सिलाई बटी, मशीन्स बटी, कैश का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुआ. वायरल फोटोज होती थी पहले, आप सब लोग देखते थे वायरल फोटोज की, कोई दारू दे रहा है, मुर्गा दे रहा है, पार्टीज कर रहा है, टेंट्स लगे हुए हैं. कहीं देखने को मिली इस बार? नहीं मिली. कैश एम्बुलेंस में जा रहा है, ऑफिसर्स की गाड़ीज में जा रहा है, गाड़ियों में जा रहा है, कहीं नहीं देखने को मिला. हमने देखा ही नहीं वो कि जो नहीं हुआ. जो एक दो चीज हुई उस पर हम लगे. कहीं बैनर्स देखिए कहीं हुए क्या, कहीं होर्डिंग्स हुई क्या, कहीं 10 बजे के बाद शोर हुआ क्या, रैलीज में डिस्टर्बेंस हुई क्या? नहीं हुई. इट वॉज सच ए पीसफुल
and we thank everybody for this. And there was another paradigm shift this time which we introduced, which again was not known. Pehle hota tha, MCC mein sare development works band ho jaate the. Toh principle kya tha? Whatever can wait shall wait. This was the principle. Chhod do, band kar do. Humne kya principle is baar apnaya? 48 hours mein, whatever can work shall work. Jitni state governments ki, projects ki, aur otherwise bhi परमिशंस हमसे मांगेंगे सबको हमने 48 आवर्स में दे ऑलमोस्ट 95-98% वी हैव क्लियर्ड बाय द रेस्ट्रिक्शन कि डर इतना होना चाहिए बस कि उसका पॉलिटिकल फायदा ना लें और किसी ने नहीं लिया काम चलते रहे सारे के सारे फ्रेंड्स एक ऐसी टोन इस बार सेट की गई जिसमें मैं बहुत जल्दी से वैसे तो सब हमारी उसमें है ये आपको याद होगा बिल्कुल शुरू होते ही जैसे इलेक्शन शुरू हुआ था सिक्स चीफ मिनिस्टर्स ऑफिसेज से ऑफिसर्स को हटाया गया गुजरात यूपी बिहार झारखंड हिमाचल यूके दिस सेट ए नैरेटिव कि हम सीएम ऑफिसेस को भी और उन स्टेट्स विदाउट एनी बायस हम ये करने के लिए तैयार हैं कि वो डीएम्स पर एसपीस पर कहीं से कहीं तक कोई इन्फ्लुएंस नहीं करेंगे पॉलिटिकल लीडर्स के जितने रिलेटिव्स थे वो सब हटाए गए विकसित भारत मैसेज को रोका गया एनोनिमस होर्डिंग्स के बारे में बात हुई हमने हटाई भी और पॉलिसी भी बनाई ऑल इंडिया जो कि पहले से नहीं थी कि किसी भी होर्डिंग में अगर नीचे नाम नहीं लिखा होगा एनोनिमस ऑल ओवर द कंट्री नॉट अलाउड एंड दिस इज बिकम ए परमानेंट थिंग नाउ नॉट ओनली ड्यूरिंग इलेक्शंस दिस इज बिकम ऑल्सो परहैप्स ऑलवेज एथिकल यूज ऑफ सोशल मीडिया इसकी गाइडलाइंस दे विल ऑल्सो रिमेन विद एवरीबडी नाउ गाइडलाइंस ऑन डाटा कलेक्शन बेनिफिशियरीज को प्रोस्पेक्टिव तरीके से प्रो बोनो के नाम पर हम जीतेंगे तो आपको ये देंगे इसको रोका गया कहीं नहीं हुआ उसके बाद एक दो जगह के बाद Constitutional authorities, ministers, you know whom I am referring, I don't want to name. Everybody was stopped. Take down of controversial tweets. You are all aware of what happened. Friends, agar iski layering ko main dikhaun aapko, jo ki tech ne kya kiya. Next. 4.56 lakhs violations ke cases hume C-Vigil par mile. Aur ye kaun cases hain? पोस्टर्स बैनर्स नहीं लगने चाहिए कैंपेनिंग बैन पीरियड के बाद नहीं होनी चाहिए कन्वॉय में परमिशन से अतिरिक्त गाड़ियां जा रही हैं लाउडस्पीकर का यूज हो रहा है फायर आर्म्स लेके कोई चल रहा है कैश का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है दिस शोज द लेयरिंग ऑफ द डेमोक्रेटिक प्रोसेस लोग सिटीजन्स हैव कम फॉरवर्ड एंड पार्टिसिपेटेड पॉजिटिवली बार बार हवाबाजी में शोर मचाने के बदले कुछ का काम वो है कुछ का काम पार्टिसिपेट करना है सीरियसली उन्होंने पार्टिसिपेट किया और जिसकी वजह से ये क्लटर रुका देखिए दूसरी देखिए उसी में सारे कैंडिडेट्स को ये भरोसा था कि कोई भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डिस्क्रिशन यूज नहीं कर सकता 2,93,000 एप्लीकेशंस फॉर परमिशंस ऑफ डिफरेंट थिंग्स हैव बीन क्लियर्ड बाय दिस कितना पेपर बचा होगा इससे ऑनलाइन और कितना सुविधा उन लोगों को सुविधा पोर्टल पर हुई होगी जिससे कि क्लटर ही खत्म आपने एप्लीकेशन डाल दी पहला नंबर आपका है तो आप ही को मिलेगा दूसरे को नहीं मिल सकता सो दीज आर द काइंड्स ऑफ डीप रूट्स विद डेमोक्रेसी हैज टेकन द सिस्टम्स हैव टेकन नाउ अनदर थिंग विच आई वांट टू शो यू विच इज अगेन ए मैटर ऑफ प्राइड फॉर अस दिस वी हैव नॉट शोन एवर बिफोर 620 मिलियन सर्चेज वर देयर ऑन ओनली 7 पोल डेज People were searching their voter ID card, their various different informations just on the 7 days. If I add up the entire 3 months, it is mind-boggling figure which I have not mentioned. I will mention someday. It's so huge. Just back. 12 crores, 7 crores, 9 crores, 11 crores, almost equivalent to the voters which were going to the vote. 620 million searches on our website. On our voter helpline. We were so happy. And how we have prepared for this to kind of take that load, that's a story we will weave some other day. Now friends, misinformation. Jab humne ye election shuru kiya tha, to humare dimaag mein badi chinta thi, ki na jane kis tarike ke is baar AI generated materials aayenge. Kisi ki photo kisi ke saath laga diye, kisi ka वॉइस किसी के साथ लगा दी किसी को फाइट कहीं पर दिखा दी किसी की रैली किसी की भीड़ किसी का कुछ मिला दिया
आपको ध्यान में होगा कुछ नहीं हुआ ऐसा. इंडियन इलेक्शंस दिस टाइम आर जस्ट वन इलेक्शन वेयर वी हैव इवन बीन एबल टू काइंड ऑफ मैनेज एंड कंट्रोल द मैनेस ऑफ एसेंशियली बाय एंड लार्ज द डीप फेक्स एंड द एआई जनरेटेड सिंथेटिक कंटेंट. दिस इज वन ऑफ द अगेन ग्रेटेस्ट स्टोरीज विच वी वॉन्ट टू टेल यू. आपने नहीं देखा होगा किसी में क्यों हुआ. 1.5 साल से हम लोगों को ट्रेन कर रहे थे अपने कि अगर इस तरीके का जरा सा भी हो शुरू में केस करना शुरू में पकड़ना. डीएमसी एंड एसपीज हैव जॉइंट एनी इशू विच हैज कम विदिन मैक्सिमम विदिन हाफ एन आवर ऑफ इट कमिंग टू द न्यूज. मैं बताऊंगा कैसे भी आप जब पूछेंगे कि कैसे हमने इसको चेक किया. फ्रेंड्स तो वोटर इज द रियल विनर. आई लैंड इट हियर टू कम टू वेरियस अदर पार्ट्स. What has been less this side, this time? It is one slide which summarizes all this to say, repolls kam hue, violence kam hui, clutter kam hua, inducements kam hue, ER related complaints nahi hui, AI generated misleading content kam hua. Aur kya jyada hua? World record of voters, inclusivity, har work ki, technology, seizures, enforcement agencies ka work, hamara outreach program, pro bono partners, and disclosures from ECI. This was much, much more, whereas this was much, much less. So if you put together and then make a holistic picture and try and paint a picture, a canvas pe, to kuda karkat kam aur achhe colors jyada. To dono mein, matlab achha bhi hota aur saath mein ganda bhi hota, uske upar dal deta to humari achhai bhi khatam hoti. Achhai kyon khatam hui, uski bhi baat karenge. Hui, aisi baat nahi hai, uski bhi baat karenge. Next, so friends, I want to come now to the counting process, which is tomorrow. Upfront, before coming to this, I want to say a few things, and with full responsibility and with full firmness. Counting ka aur sare election process ka ek bahut hi robust system hai. Hum nahi samajhte kisi dusri jagah mein itna robust system ho sakta hai, jahan ek ek part decided hai kal. 6 बजे क्या होना है, 6:15 क्या होना है, 6:30 क्या होना है, एक पार्ट खुलेगा तब दूसरा जाएगा, किस जगह में कैंडिडेट होना है. काउंटिंग का भी सही पूरा प्रोसेस कोडिफाइड है, पूरा प्रोसेस कोडिफाइड है. मैं पढ़ता हूं आपको कैसे कोडिफाइड है. उससे पहले 10.5 लाख बूथ, जस्ट एक पिक्चर देखिए थोड़ी सी, 10.5 लाख बूथ, उस पर एक हॉल में 14 टेबल, टेबल के पीछे में पोलिंग पर्सनल, टेबल के सामने में हर पार्टी हर कैंडिडेट के पोलिंग एजेंट्स. 8,000 से ऊपर कैंडिडेट्स हैं सिर्फ पार्लियामेंट्री. अगर बड़े वाले का भी लगा लें, 3 भी पोलिंग एजेंट्स होंगे तो बाहर पोलिंग एजेंट्स. 10.5 लाख बूथ पे 3 भी अगर पोलिंग एजेंट्स हम एक काउंटिंग सेंटर में मान लें उसके हिसाब से हर टेबल पे, तो करीब करीब 30 से 35 लाख लोग बाहर हैं. उसी हिसाब से 17C कम से कम 30 से 35-40 लाख उनके हाथ में है जिसको वो मिलाएंगे. और वहां माइक्रो ऑब्जर्वर्स हैं, ऑब्जर्वर्स हैं, कौन नहीं है. कम से कम 70-80 लाख लोगों के बीच में ये काम हो रहा है. कहीं से कहीं तक कोई गलती इस प्रोसेस में हो ही नहीं सकती, सिस्टमिक गलती नहीं हो सकती. इट वर्क्स लाइक ए क्लॉक विद द प्रिसीजन ऑफ ए क्लॉक. जैसे छोटी की कब चलेगी सेकंड की, तो बड़ी कितनी चलेगी, तो फिर घंटे की कितनी चलेगी. इट वर्क्स विद दैट प्रोसीजर एंटायर इलेक्शन प्रोसेस. सो वी वांट टू से सिस्टमिक कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती. ह्यूमन प्रॉब्लम किसी से भी हो सकती है, आपके ऑफिस में भी किसी से ह्यूमन प्रॉब्लम हो सकती है, गाड़ी चलाने में भी हो सकती है, उसको हम डील करेंगे. लेकिन फर्मली वी वॉन्ट टू से दैट एंटायर काउंटिंग प्रोसेस इज एब्सोल्यूटली रोबस्ट. जैसे क्या है रोबस्टनेस दिखाते हैं आपको. जब ईवीएम शुरू हुई तो पहले रेंडमाइज हुई, चुनाव से पहले कैंडिडेट साथ में रहे, उनके एजेंट साथ में रहे, उसका नंबर उनको दे दिया गया कौन से बूथ पे कौन सी जाएगी. सारा प्रोसेस उन्होंने पोलिंग स्टेशन पे बैठ के देखा किसने किसको डाला. ईवीएम पे स्लिप भी लगाई, स्लिप पे साइन भी किया, ग्रीन स्लिप, रेड स्लिप, दिस स्लिप, दैट स्लिप, बंद भी किया, सब जगह सिग्नेचर भी किया. उसके बाद फॉर्म 17C की कॉपी उसी समय ले ली. 17C मेरे ख्याल से आज के दिन पूरी कंट्री में 17C के बराबर तो दूसरा फॉर्म नहीं है जिसकी चर्चा हो सकती है.
सबसे ज्यादा पॉपुलर फॉर्म वही है। यूपीएससी के बच्चों को, सारे एग्जाम वाले बच्चों को तैयारी करनी चाहिए 17C क्या होता है, हैं? उसकी कॉपी ले ली, सीलिंग कर दी, स्ट्रांग रूम की सीलिंग में आप खड़े हुए हो, 24 घंटे वहां फोर्स लगी है जिसमें आप भी बैठे हुए हो, सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है, ऑब्जर्वर की बात है, वॉच है, माइक्रो ऑब्जर्वर देख रहे हैं। और कुछ दिनों पहले एक वीडियो चल रहा था जिसमें ट्रेनिंग दी जा रही थी कि कैसे कैसे करना है, वो कहां से आया था? वो इन्हीं में से आया था, वो यही मैनुअल है हमारे जिसमें से आया था। क्या कहता है वो? यूनिक आईडी ऑफ द सीयू एंड पिंक पेपर सील को पहले वेरीफाई करो। सब कैंडिडेट्स के एजेंट्स को करनी चाहिए, हम भी कहते हैं करनी चाहिए, हमारा ही इंस्ट्रक्शन है। टोटल प्रेस करके बटन दबा के देखो। ये वीडियोस कुछ लर्नेड ट्रेनर्स की चल रही थी, तो वही है ये जो इसी मैनुअल से उठाई गई हैं। वेरीफाई करो, जरूर करिए, हम चाहते सब करें, बिकॉज जितना वो पार्टिसिपेट करेंगे उतना ही लोकतंत्र में उनका विश्वास और ट्रस्ट बना रहेगा। एंड वी, दैट्स व्हाट इज आर, हमारी धरोहर ही वो है। नेक्स्ट दिखाई, नेक्स्ट, रिजल्ट बटन को कैसे प्रेस करना है, 20 फॉर्म्स को सबके साथ शेयर करना है, काउंटिंग एजेंट्स, बीच में एक हवा चली कि एआरओ की टेबल पे काउंटिंग एजेंट का बैठना मना कर दिया, ये एक सुना होगा आप लोगों ने, उसको भी काउंटर कराना पड़ा, हवा चला देते, फिर हम लोग वो जो गुब्बारे उड़ते हैं उसको फिर हमें पकड़ के नीचे लाना पड़ता है। अब या तो वो उड़ गया ऊपर, जैसे पहले प्रगति मैदान में फेयर लगता था तो एक गुब्बारा ऊपर उड़ जाता था, उसमें लिखा होता, वो दिख रहा है सबको, अब या तो उसे शूट करें या नीचे लाएं, तो फिर उसे शूट करने में देर लगी, हमारी बात देर करने की सुनते भी कम है, पहले उड़ता जाते तेजी से, नीचे देर से आता है, वो उड़ा, फिर लगा, बताया कि भाई हर एआरओ की काउंटर टेबल पे, हेड टेबल पे एजेंट अलाउड है। फिर एक माहौल बनाया गया कि देखिए ये मतलब कैसे हो सकता है ऐसा कि लार्ज नंबर में आरओस को इन्फ्लुएंस कर दिया गया है, कैसे हो सकता है देश में? वो जो मैंने जिनकी फोटोज दिखाई थी आपको, जो काम कर रहे हैं पिछले 3-3 महीने से गर्मी में, कोई पूरी कंट्री के 800 900 700 600 500 लोगों को इन्फ्लुएंस कर सकता है? कर सकता है तो बताइए किसने किया, हम उसको सजा देंगे, हम उसको सजा देंगे, उसे बताना चाहिए कि किसने किया, काउंटिंग से पहले बताना चाहिए किसने किया, ताकि उन सब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स को या जिसने किया उसको हम सजा दे सकें। ऐसा नहीं हो सकता कि आप कोई अफवाह फैला दें और एक सबको शक के दायरे में ले आए, ऐसा नहीं हो सकता। काउंटिंग बिल्कुल नेक्स्ट। फिर कल मल्टी पार्टी डेलीगेशन में हमसे कुछ डिमांड की गई थी, हम सबको मान लिया। उनका कहना था कि लिखित में कि सीसीटीवी मॉनिटर मूवमेंट होना चाहिए कंट्रोल यूनिट्स का, डन, होगा, होता ही है, जाली लगी होती है उसके बीच में से निकलते जाती है, होगा। वेरिफिकेशन ऑफ करंट डेट एंड टाइम डिस्प्ले होना चाहिए, मैंने पहली स्लाइड में ही दिखाया, वो तो हमारी इंस्ट्रक्शन में लिखा है, होगा, मान लिया। स्टार्ट एंड एंड टाइम दिखाया जाना चाहिए, दिखाया जाएगा, जरूर दिखाया जाएगा, वो दिखाया जाना भी है, हमने मान लिया। मशीन के टैग्स को, ये कल की डिमांड्स हैं, तो स्लिप्स एंड टैग्स को वेरीफाई किया जाना चाहिए, जरूर किया जाना चाहिए। सीयू आने के बाद उसकी चेकिंग होनी चाहिए, होनी चाहिए, स्टाफ को करनी चाहिए, काउंटिंग स्टाफ को। इंस्ट्रक्शंस टू काउंटिंग स्टाफ टू शो द काउंटिंग एजेंट्स डेट ऑफ फूल नेम पार्टी कैंडिडेट, कितको कितने वोट मिले, जरूर दिखाया जाना चाहिए। काउंटिंग ऑफिशियल्स को रिकॉर्ड करने का मौका दिया जाना चाहिए कि मशीन उससे पहले नेक्स्ट रूम में जाए, जरूर किया जाना चाहिए। एवरी राउंड का रिजल्ट वहां डिस्प्ले करना चाहिए हर एआरओ को हॉल में। 70 साल से एक प्रोसेस चला आ रहा है, रोबस्ट प्रोसेस, इन अंडर द आईज ऑफ लैक्स एंड लैक्स ऑफ पर्संस ड्रॉन फ्रॉम डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस। ऐसी कोई भी, हमने सबको निर्देश दिए हैं कि सारे आरओज एआरओज सबको वीसी करके हमने निर्देश दिए हैं, बहुत इस पर, जैसे मैंने पहली बार भी बताया था, एंड निदेश का मतलब, हमारे निदेश का मतलब कोई मजाक नहीं है। आपने रिजल्ट देखा, वायलेंस नहीं हुई, सीजर्स हुए, रिपोल्स नहीं हुए, मैंने पहली बार 16 मार्च को ये बात बताई थी अपफ्रंट कि हम ऐसा करने का प्रयास कर रहे हैं, हमने सबको इंस्ट्रक्शंस दिए, एंड टुडे आई एम टेलिंग ऐसा हुआ, इसलिए आज फिर बता रहा हूं। सबको सख्त हिदायत दी गई है कि सारा काम जो इन, देयर आर 3 मैनुअल्स, हैंडबुक फॉर कैंडिडेट भी है,
हैंडबुक वो काउंटिंग एजेंट भी है भाई, आप देख लेना वहां पे क्या क्या देखना है, वीडियो तो देख ही लेना जो भी चल रहा है, लेकिन ये पढ़ भी लेना, इससे बनते हैं वीडियो, ये भी देख लेना, हैंडबुक फॉर रिटर्निंग ऑफिसर्स ये भी देख लेना, नेट पर है सारी, आप लोग भी देख लेना। हमारी ईवीएम में कहां से क्या आएगी, कब आएगी, कैसे सील लगेगी, ये भी देख लेना, इट इज ऑल इन पब्लिक डोमेन। और इसके बारे में सभी पॉलिटिकल पार्टीज को सीओज आरओज डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी बुला बुला के बता चुके हैं, ट्रेन कर चुके हैं। अच्छा, एक और अजीब बात है, जो कैंडिडेट जो चुनाव लड़ रहे हैं, जो काउंटर पे बैठे हुए हैं, जो 17 सी ले रहे हैं, जो कंटेस्ट कर रहे हैं, वहां से कोई शिकायत नहीं है, फिर पता नहीं कहां से है, मतलब कुछ आ रहा है लेकिन मैं बोल नहीं रहा हूं, क्यों कर रहे हैं। सो सब पारदर्शिता से काम होगा, और हमने ये भी कहा है उनको, अगर फिर भी कोई गलत तरीके से किसी भी गलत मंशा से उपद्रव करना चाहता है तो उसको बहुत सख्ती से निपटें, ये उनका काम है। सबको फैसिलिटेट करें, मैक्सिमम फैसिलिटेशन दैट ऑल काउंटिंग एजेंट्स ऑल कैंडिडेट्स मस्ट एंटर द हॉल, मस्ट बी एबल टू सी एवरीथिंग इन फ्रंट ऑफ देयर आईज, वीडियोग्राफी मस्ट कंटिन्यू, एंड वी आर ऑलवेज रेडी, द सिस्टम ऑफ इंडियन इलेक्शंस इज सच दैट इट अकाउंट्स फॉर ए थॉरो पोस्ट इलेक्शन स्क्रूटनी। हम बहुत डिटेल में फॉर्म्स पब्लिश करते हैं, इंडेक्स कार्ड होता है, ईपी होती है, कहीं भी हमारी गलती हो उसको बताइए, चैलेंज करिए, अफवाह नहीं, अफवाह नहीं। सो फ्रेंड्स, विद दिस आई वुड लाइक टू स्टॉप हियर विद अ फुल थैंक्स टू ऑल द वोटर्स एंड दिस एंटायर प्रोसेस विच वी हैव गॉन थ्रू एंड द अचीवमेंट्स विच वी हैव मेड, एंड ऑल्सो वेरी वेरी सिंसियर थैंक्स टू the media present here and also in the field. मैं जानता हूं personally इतनी धूप में उन्हें भी कितना कितना कवर करने में कष्ट हुआ है। सो हम सबको साधुवाद देते हैं, धन्यवाद देते हैं, और लोकतंत्र की जड़ों को मजबूत कराने में जिसने भी पार्टिसिपेट किया उन सबको हम साधुवाद देते हैं, धन्यवाद।